वेलकम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम लोगों ने पिछली वीडियो में आप लोगों को याद होगा कि हमने अपनी गाड़ी सेल कर दी थी मैकेनिक को, पर आज हम लेने वाले हैं नई गाड़ी। रात को मैंने बहुत रिसर्च की और मुझे कोई एक अच्छी गाड़ी नज़र आई है। सिविक एक्स है, बिल्कुल स्टॉक हालत में, कोई उसमें मॉडिफिकेशन नहीं होगी, सारा ही मॉडिफिकेशन हम खुद करेंगे। तो गाइस अभी तो रात है, अभी तो मतलब कल रात को आपने देखा होगा गाड़ी देख के बस से आया हूँ, तो अभी मैं ऊपर जाता हूँ। अभी रात है तो सोते हैं ऊपर जाके, सुबह गाड़ी भी लेने जाना है, तो सोते हैं, फिर मैं मिलता हूँ आप लोगों से। तो गाइस अभी मैं जाग चुका हूँ, सुबह हो गई है। यहाँ से अब एक तो बस पे अब फिर जाना पड़ेगा इतना दूर। अब वो गाड़ी खड़ी है सिटी में, तो अब सिटी जाना पड़ेगा इतना दूर, वो भी बस से। मेरी तो हालत टाइट होने वाली है। तो अभी मैं अब बस में आपको क्या जाते हुए दिखाऊंगा, तो मिलता हूँ आप लोगों से उधर। अभी मैं पहुँच चुका हूँ, बस स्टैंड से निकला हूँ अभी मैं। तो अभी ये जिस भाई से OLX पे बात हुई थी, उन्होंने इस जगह मिलने बुलाया है मुझे। तो देखते हैं अब हमारी डील बनती है या नहीं बनती। मेरे ख्याल से ये खड़ी है अपनी सिविक, और ये मैकेनिक कह लूँ जो अपने भाई हैं OLX में जिनकी सिविक है, उनकी ये जी वैगन है। वाह, बड़े अमीर भाई हैं लगता है। चलते हैं गाइस अंदर। वो कह रहे थे मैं यहाँ पे ही खड़ा हूँगा। ये हैं, अस्सलाम वालेकुम भाई। सलाम भाई, क्या हाल? कैसे हैं? ठीक हैं आप? अच्छा भाई यार, ये सिविक की बात हुई थी OLX में। बिल्कुल सिविक के बात हुई थी। अच्छा हाँ, ये भाई ये सिविक कितने की आपने लगाई थी? अल्लाह के करम से 30 लाख। भाई आपने बहुत महंगी है, 28 लाख लास्ट ऑफर है। भाई बात आपकी सही है, पर मेरी भी क्या यार, गवर्नमेंट ने टैक्स इतने भाई लगाए आपकी हैं। बात तो सही है, टैक्स बहुत है गाड़ियों पे, पर है रे यार भाई वहाँ पर 28 लाख लास्ट ऑफर। यार आप छोटे भाई हो, आपके लिए चले भाई, 28 लाख। मुबारक हो चलो आपको यार, भी। मुबारक हो। शुक्रिया आपने हमारे साथ जितना किया। आए फिर डॉक्यूमेंट्स करते हैं। तो गाइस मैं आपको सब कुछ करके मिलता हूँ, पेपर वर्क। तो गाइस पेपर वर्क सब कुछ हो चुका है, अब ये गाड़ी हमारी हुई, भाई को पेमेंट भी ट्रांसफ़र कर दिए। यार ये जी वैगन बहुत प्यारी लग रही है भाई, के एक राउंड मिल सकता है? क्यों नहीं भाई, ये नहीं यार, क्या भी भाई आप भी बैठ गए। जी, मैं भी बैठ गया हूँ यार। और सुनाए भाई, आप क्या काम करते हैं? भाई अल्लाह के करम से मैं प्रॉपर्टी का काम कर रहा हूँ। प्रॉपर्टी का काम करते हैं। सिविक आपको कितना अर्सा हो गया रखी ना? यार अल्लाह के करम से 3 महीने हो गए। फिर तो आपको काम होगा। और ये जी वैगन, अल्लाह का शुक्र है 1 साल हो गया। ये बहुत प्यारी गाड़ी है भाई। ये शुक्रिया यार। ये आप बेचेंगे? ये गाड़ी मुझे भी बहुत पसंद है, अभी तो नहीं बेचने का प्लान। चलें, जब बेचनी हुई तो मेरे से ज़रूर एक बार पूछ लेना। नो प्रॉब्लम भाई, इंशाल्लाह पूछेंगे आपसे। आपके साथ काम करके बहुत मज़ा आया, आपकी गाड़ी बहुत प्यारी है माशाल्लाह। भाई मुझे भी बहुत अच्छा लगा। टर्न लेते हैं गाड़ी सही सीधा, एक तो सिविक को चलाने में जो वो बहुत में उतावला। चलते हैं आप सीधा यहाँ से। और गाइस प्लीज़ लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। चलते हैं भाई सीधा पेट्रोल पंप, और भाई को इनकी गाड़ी देते हैं और अपनी गाड़ी उठा के सीधा घर चलते हैं। तो भाई की जी वैगन और बहुत महंगी है, अभी तो पैसे नहीं इतने, पर एक बार हम भी लेंगे जी वैगन डाला। क्या बात कर दी, गाड़ी आप यार। भाई वैसे आपका नाम क्या है? मेरा पेट्रोल पंप, बस आगे से यू इशारा लगा लेते हैं। भाई बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इतनी सस्ती गाड़ी दे दी। मैं तारीफ ना करूँ मेरी, और बहुत शुक्रिया अदा कर के मुझे मेरे से ज़रूर पता नहीं क्या कर लिया है। और ये जी वैगन बेचनी हुई थी तो आप तो ज़रूर पूछना। बिल्कुल भैया, आपसे पूछेंगे। बहुत शुक्रिया यार, बहुत शुक्रिया। ये मैं आपकी गाड़ी यहाँ पे पार्क कर देता हूँ। शुक्रिया भाई। बात नहीं यार, अल्लाह हाफिज़। चलें भाई, मिलते हैं कभी और।
अगर कोई मुलाकात हो। चलें निकलता हूँ फिर मैं। ओके भाइयों, अल्लाह हाफिज़। तो गाइस ये देख सकते हो तुम्हारे भाई की नई गाड़ी सिविक एक्स। ये अभी तो पूरे स्टॉक आ रहे हैं, वो भाई जिनसे लिए वो चले गए। अभी तो ये गाड़ी पूरी स्टॉक हालत में, पर अभी हम कुछ दिनों के बाद या कल से इस पर मॉडिफिकेशन शुरू कर देंगे। तो उम्मीद है तुम लोगों को मेरा ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आगे भी इसी तरह के मज़ेदार कंटेंट आते रहेंगे। तो मिलता हूँ तुम लोगों से अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू, गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।